इस आदमी को दीवार के अंदर से कुछ आवाजें आ रही थी। इसी का पता लगाने के लिए यह आरी की मदद से इस लकड़ी की दीवार को काटने लगता है। थोड़ी देर की मेहनत के बाद जब ये दीवार में छेद बना लेता है और अपना हाथ अंदर डालकर देखता है तो दीवार के अंदर से 2 रकून के बच्चे निकलते हैं, लेकिन इनकी माँ का कोई अता पता नहीं था। इसलिए ये लोग इन दोनों बच्चों को एक कार्डबोर्ड बॉक्स में रख के घर के बाहर रख देते हैं ताकि इनकी माँ को अपने बच्चों की महक आए और वो इन्हें आकर आराम से ले जाए। इनकी माँ रात को आती है और एक एक करके दोनों बच्चों को ले जाती है और अगले दिन सुबह इनको डिब्बा खाली मिलता है।